नमस्कार दोस्तों, शिक्षा वेबसाइट की यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अमर। दोस्तों, इस प्रेजेंटेशन में मैं यहाँ डिस्कस करूंगा बेस्ट हैंड मिक्सर इन 1500 रुपीज़, 1500 रुपये के रेंज में बढ़िया हैंड मिक्सर। दोस्तों, 1500 रुपये के रेंज में अभी सबसे बढ़िया हैंड मिक्सर है उषा ब्रांड का। उषा 3732 हैंड मिक्सर की अभी की कीमत है मार्केट में 1590 रुपये। 1500 रुपये के रेंज में यह हैंड मिक्सर द बेस्ट ऑप्शन है मार्केट में। दोस्तों, उषा ब्रांड के इस बढ़िया हैंड मिक्सर के बारे में विस्तार से जानने के लिए आइए शिक्षा पर। इस आर्टिकल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। वहां आपको इस बढ़िया हैंड मिक्सर का पूरा रिव्यू, स्पेसिफिकेशन, कीमत, वारंटी, साथ ही खरीदने का लिंक, पूरी जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों, आइए जानते हैं उषा 3732 हैंड मिक्सर के खास टेक्निकल फीचर्स। शुरुआत करते हैं इसके की फीचर्स एंड फंक्शन से। उषा ब्रांड के इस बढ़िया हैंड मिक्सर में है 300 वाट का दमदार मोटर और इसके मोटर में है 100% कॉपर कॉइल। इसमें दिए गए हैं 5 स्पीड लेवल्स प्लस टर्बो स्पीड। मोटर को ओवरलोड से बचाने के लिए दिया गया ओवरलोड प्रोटेक्शन और इस्तेमाल के दौरान मोटर ठंडा रहे, उसका परफॉर्मेंस ज्यादा बढ़िया रहे, इसके लिए दिया गया है एयर वेंट्स। और उषा ब्रांड के अनुसार इस हैंड मिक्सर को एक बार शुरू करने के बाद लगातार 5 मिनट तक इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब आइए जानते हैं उषा 3732 हैंड मिक्सर के बिल्ड फीचर्स। इसका बिल्ड क्वालिटी शानदार है। इस हैंड मिक्सर के साथ आपको मिलेंगे 2 स्टेनलेस स्टील बीटर हुक्स, 2 स्टेनलेस स्टील नीडर हुक्स। इसमें दिए गए पावर कॉर्ड की लेंथ है 1 मीटर और इस्तेमाल के बाद इस हैंड मिक्सर को अच्छे से समेट कर रखने के लिए इसके साथ आता है एक स्मार्ट बॉक्स। इसका वेट होगा 1.15 kg। तो दोस्तों, अब आइए जानते हैं उषा 3732 हैंड मिक्सर के प्रोज एंड कॉन्स। इसका बिल्ड क्वालिटी शानदार है, इसका परफॉर्मेंस काफी बढ़िया है और इस्तेमाल के बाद इसके हुक को निकालने के लिए, उसको साफ करने के लिए इसमें दिया गया है 1 क्लिक इजेक्शन बटन। और उषा ब्रांड देती है अपनी इस बढ़िया बेस्ट सेलिंग हैंड मिक्सर पर 2 साल की कंप्लीट वारंटी। जहां तक कॉन्स की बात है तो हमें इसमें कोई कॉन्स नहीं दिखाई दिया, सब कुछ ठीक है उषा ब्रांड के इस बढ़िया 300 वाट पावर कैपेसिटी वाले हैंड मिक्सर में, जो उपलब्ध है 1500 रुपए के प्राइस रेंज में। दोस्तों, किसी कारण बस अगर आपको उषा ब्रांड का यह बढ़िया हैंड मिक्सर पसंद नहीं आया, आप जानना चाहते हैं इसके अल्टरनेटिव्स, तो आगे मैं आपको बताऊंगा इसके 3 बढ़िया अल्टरनेटिव्स। तो पहला है बटरफ्लाई जॉर्ज 300 वाट हैंड मिक्सर, इसकी कीमत है 990 रुपए। दूसरा है फिलिप्स HR 3705 300 वाट हैंड मिक्सर, इसकी कीमत है 1875 रुपए। तीसरा है बॉस ब्रांड का बढ़िया हैंड मिक्सर, जिसमें है 375 वाट का मोटर और उसकी अभी की कीमत है मार्केट में 1875 रुपए। तो ये 3 अभी इसके सबसे बढ़िया अल्टरनेटिव है मार्केट में। दोस्तों, उषा ब्रांड के इस बढ़िया 300 वाट पावर कैपेसिटी वाले हैंड मिक्सर को खरीदने का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। दोस्तों, अगर आपको यह प्रेजेंटेशन पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए, इसे आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम।